तोड़ लीजिए को ऐसे दिखा करके इसको डबल अग्नि जन्मे सत्वावनं कर्मा भिड़ा मेधां मे देवः सविता दधातु मेधां मे देवी सरस्वती दधातु मेधां विष्णु देवा वादस्तां विष्णु अग्नि को प्रणाम कीजिए। अपना नाम लीजिए, अपना गोत्र नाम समाहम ओ वैश्वानर स्वाम अभिवादये। प्रणाम कीजिए। हरिओम। अग्नि को प्रदक्षिणा करिए, पहले इधर घूमिए। ऐसे प्रदक्षिणा करो, यहाँ प्रदक्षिणा करिए। लगाओ, इधर आओ, इधर से जाके उधर जाके बिछाएगा। ठीक है, जाइए आप लोग। प्रणाम करें अपन गोत्र चलाओ। बताइए। हरिओम। आओ बिछाओ, वहीं पे बिछाओ। अपना गोत्र अपना नाम देके बैठ जा। हाँ, खड़े हो जाइए। अपना वहाँ भिक्षा का खड़ा चलाओ। इसके बाद भिक्षा का होगा। कहीं कहीं अब आप लोग ठीक है, जो कह दी उसके बाद क्या करना है? उसके बाद वहाँ आचार्य बैठे हैं। ओम अग्रे सुस्रवः सुस्रवः स्वाहा। दाहिने हाथ से दात तोड़ने सुस्रवः दाहिने हाथ से छोड़िए। एवं सुस्रवः सुस्रवः हमारी लड़की हुई है अभी एवं मनुष्य आपसे दीजिए अभी यथात्मकने सविधा सुज्ञता एवं महामायुखा मेधया वचसा पतिता पतिना सर्वविधे एवं बुद्धो ममाचार्य मेधाभ्यः ऐसे नहीं यार, छोटा छोटा करके यशस्वी तेजस्वी स्वाहा। अग्ने यहाँ क्यों रख रहे हो? सबके सामने रखो। यथात्मकने सुसवः सुसवासि स्वाहा एवं मागो सुसवः सुसवन्मगो ओम यथात्मकने देवानां यत्र समितिकासि एवं मनुष्याणां यत्र समितिमपूजासाम्। अग्नि को ऐसे हाथ दिखाइए ऊपर, एक और बढ़ा दीजिए। हाँ, भिक्षा चढ़ाइए। अग्नि को दिखाइए, अपने ऊपर लगाइए। ओम सनुपाग्ने से धर्मं पाहि आयुधाग्ने से आयु में देहि अचोदाग्ने से वाचो में देहि अग्नि जन्मे तन्ना ओम तप्ता प्रणामे नामे देवा सृता धातु वेदा मेधा विष्णु देवा वावत्थताम सगजाओ। अग्नि को प्रणाम कीजिए। ऐसे करते ऐसे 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 अपना नाम अपना गोत्र नाम ओ वैश्वानर ओ वैश्वानर माम अभिवादये। ठीक है, एक प्रदक्षिणा करके घूमिए। उठाओ अपना आसन उठाओ, ऐसे घूमो। इधर आओ। बस हो गया। अब चलिए, हो गया।